हाँ वही काम धीरे धीरे आ रहा है, पता नहीं बड़ा तो है जैसा भागा कि भैया बहुत बड़ा है। तोड़तो ना काबू है बहुत टानी राख ढींगना छुटना तो भाग जातो। शायद वीडियो डाहूं देखाला, शायद वीडियो मनू देखाला बड़का आ जाने में वो भागले भागला ना हाँ हाँ चल 3 मिनट 5 सेकंड। बाप रे जल्दी आ में थमा हुआ है। आराम से कोई दिक्कत नहीं, भगा उठाओ ना तो जालियों तो ले लेगा यार, भूल गए तुमको तो ही तो आदत खराब है, ले जाता रख देता गोता मारेगा खूब। ले जाओ ना टमाटर को रख लेने, बड़ा है ना बड़ा तो पहले 2 लगाता है वो निकल गया, मुंह वाला लग ले।
बोलते हैं, हम तो डर से नहीं चल रहे हैं कि उठा बंदे। रेहू जैसा खाया था, हम सिर्फ बच्चे खाया है। बच्चे से खाता वाला मछली नहीं बोलते उनको, जैसे कोई भी खाता है तो बच्चे जैसा खाया। खाना में हाथ एकदम गरम हो गया, उंगली तो सर करते रहिए तो तुम्हें ना खावे तो यहाँ ना जाए मोबाइल देखो। कल जैसा नहीं भागा, कल कितना उस दिन कैसे कर रहे हैं 4 कम से हम डर से नहीं तोल रहे हैं कि यहीं आ रहा हुआ बस गया और एक बार गया तो वहाँ आदमी मुर्गा बनाता है कि पास आके एकदम आराम से छाके और उड़ती मार हमको लगा कि तभी मतलब ये हो गया, थक गया यहाँ नीचे जाबो जाबो नीचे जाबो नीचे हाँ ठीक है ना मारे जालिम ढुका डायरेक्ट हम धर कर मच्छी वाला बेचल लेगो हटिया तखन देखना हाँ एक बड़ा बड़ा हटिया देखना वाह प्रांगना मत देखो कितना बड़ा मछली मारे देखो ठीक है कहाँ ऑन आ रही अच्छा होने ठीक बहुत बढ़िया था बहुत बड़ा क्या काम कर इसको दिन रात 3 लगा रहे हो तो यही था अब कर दे बंद कर